हेलो गाइज ऑल ऑफ यू, नमस्कार। मैं शंकर। आज के इस वीडियो के अंदर आप सबका हार्दिक वेलकम करता हूँ दोस्त। आज इस वीडियो के अंदर हम दोस्त फाइटोकेमिकल सिरप की पूरी डिटेल जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सर्वप्रथम जो मल्टी विटामिन्स मल्टी मिनरल सिरप है वो शानदार क्वालिटी और क्वांटिटी की मात्रा में भी अवेलेबल है। तो इसी सिरप के बारे में अगर बात की जाए दोस्तों, पूरी तरह से इसमें मैग्नीशियम KE, C और क्या विटामिन है दो, जो कि विटामिन से मिनरल्स है फॉर डेली न्यूट्रिशन सपोर्ट। ये जो प्रोडक्ट है दोस्त, बेहतर तरीके से आप इसकी यूज किस तरह से करनी है पूरी जानकारी हम इस वीडियो के अंदर आज प्राप्त करेंगे। इसे मल्टी सिरप आप बेहतर तरीके से दे सकते हैं। सर्वप्रथम दोस्तों, विटामिन की कमी को पूरा करता है। दैनिक जीवन के आहार से जो हमें विटामिन शरीर को मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते। अगर आप इसकी सेवन करती तो वो विटामिन की कमी को पूरा करता है। भूख को सुधार करने में मदद करता है, समय पे भूख न लगना, तो इसमें सुधार करने में मदद करता है। जो तान तनाव होता है दोस्त, उसको कम करने में मदद करता है। बीमारियाँ होती है, कई सारी बीमारियों को दोस्त लड़ने के लिए उपयोगी है और सक्षम युक्त है दोस्त। आपकी हेल्थ के लिए वेल्थ है। पूरी तरह से डर्माटोलॉजिकल ह्यूमन की बॉडी सेफ है, साइड इफेक्ट बिल्कुल ही नहीं है, नेचुरली है। तो इसकी यूजेस, अब इसका उपयोग कैसे करेंगे? तो इसकी उपयोगी सिंपल है। आप अगर 10 साल से अधिक उम्र में है, एज में है, तो अब इसका प्रतिदिन 1 चम्मच आपको इसको ज़रूर अपने जीवन शैली में यूज़ करना चाहिए। जो मल्टी विटामिन मिनरल्स है, जो विटामिन की कमतरता को बेहतर तरीके से पूरा कर पाएंगा। तो प्राइस की अगर बात करो तो बहुत ही यूनिक प्राइस है दोस्त में इसकी क्वांटिटी की अगर बात करो तो 200 ml में है, और प्राइस बात करो मात्र 100 RS में दोस्त आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट प्राइस। दोस्त ये था फाइटोकेमिकल सिरप में जो मल्टी विटामिन्स मिनरल सिरप था, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के साथ अवेलेबल है। मैं नेक्स्ट अगर बात करूँ दोस्त, जो लिवर टॉनिक, जिगर लिवर टॉनिक की दोस्त बेनिफिट पचन सुधार करता है, पचन क्रिया में सुधार करता है। लिवर जो डैमेज होती है दोस्तों, लिवर डैमेज को ठीक करने में दोस्त उपयुक्त है। साथ साथ GL हार्मोन एंड एंजाइम होते हैं उसको उत्तेजित करते हैं। उसे लिवर है, लिवर से रिलेटेड जो भी समस्या होती है उसके लिए आप ये उपयोग कर सकते हैं। इसकी यूजेस 2 महीना आप कंसिस्टेंसी कंटिन्यू इसको बेहतर तरीके से 2 चम्मच लेते हैं प्रतिदिन, सुबह शाम 1-1 चम्मच लेकर इसको यूज़ करते हैं, तो जो लिवर की समस्या है आप उससे भी समाधान प्राप्त कर पाएंगे। दोस्त मैं नेक्स्ट अगर बात करूँ तो है जो है रक्त शोधक रक्त अर्जुन, काफ़ी बेहतर तरीके से आप इसको देख सकते हैं दोस्त। रक्त शोधक रक्त अर्जुन दोस्त एक कब्ज को भी दूर करता है, जो कब्ज होती है, और जो ब्लड होता है उस ब्लड को प्यूरिफाई करने में बहुत ही उपयोगी है। ज़्यादातर आप देख पाते हैं चेहरे पे जो ब्लड जैसे पिंपल्स छोटी छोटी रहती हैं और रेड कलर आप देख पाते हैं उसके, तो उनको दूर करने में दोस्त बहुत ही उपयोगी है। साथ ही साथ दोस्त ये जो त्वचा में जो एलर्जी होती है, एलर्जी के साथ ही साथ मैं इसमें बात करूँ एर्टिक्रिया, इसको दोस्तों ठीक करने में उपयोगी। खुजली सारी समस्या होती हैं, अब इस रक्त अर्जुन को सेवन करने से क्या होता है, जो ब्लड को प्यूरिफायर करता है, जो खराब ब्लड है उसको ब्लड को प्यूरिफायर करता है, शुद्धिकरण करने का काम करता है। दूसरे रक्त शोधक भी तो 200 ml की मात्रा में अवेलेबल है। प्राइस इसकी भी 100 RS है। जैसे कि मैं इससे पहले जिगर लिवर, इसकी भी प्राइस 100 RS में ही है। तो बेस्ट क्वालिटी और क्वांटिटी के साथ दोस्त अवेलेबल था। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्त कैल्शियम। दोस्त कैल्शियम सिरप, दोस्त कैल्शियम जो हड्डी की मजबूती के लिए दोस्त आप यहाँ पे बेहतर तरीके से देख सकते हैं, जो हड्डी की मजबूती के लिए बहुत ही उपयुक्त है। उस कैल्शियम सिरप कैल्शियम की कमी जो शरीर में जब आती है उसको कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए बहुत ही उपयोगी है, जो कैल्शियम की कमी को पूरा करता है। 200 ml की मात्रा में है। हड्डियाँ कई बार वयस्कर व्यक्तियाँ होती हैं जिनकी हड्डियाँ टूटने के बाद कई सारा दर्द होता है, उस दर्द से राहत देने में भी दोस्त बहुत ही ये सिरप उपयुक्त है। तो इस सिरप की वजह से जो भी वयस्कर व्यक्ति है वो प्रतिदिन 2 चम्मच इसको यूज़ करे, और जो छोटे बच्चे हो तो एक ही चम्मच इसको दे सकते हैं। जो कैल्शियम युक्त सिरप है बहुत ही बेहतर 200 ml क्वांटिटी के अंदर अवेलेबल है। दोस्त क्वालिटी भी बहुत ही बेस्ट है, और प्राइस की बात करो तो मात्र दोस्त आप इसको 100 RS में आप इसको अचीव कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात जो सिरप है, आज कई सारी समस्या होती है दोस्त, कफ से रिलेटेड समस्या,
तो कफ से रिलेटेड समस्या के समाधान के लिए फाइटोटोमी का बहुत ही बेस्ट कफ सिरप है। कफ सिरप जो भी खांसी होती है उससे आप राहत ले सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों कफ सिरप पूरी नेचुरली है, हेल्थ इज़ वेल्थ है, आपके शरीर के अंदर इम्यूनिटी को भी बेहतर रखने में उपयुक्त है। वैसे भी कफ सिरप 200 ml की मात्रा में अवेलेबल है। जब आपको खांसियाँ आ रही हैं तो आपको सुबह 1 चम्मच और शाम को 1 चम्मच आप खाना खाने के बाद इसको बेहतर तरीके से ले सकते हैं। ये भी 200 ml की मात्रा में है, क्वालिटी के अंदर, क्वांटिटी के अंदर, और क्वालिटी बहुत बेस्ट है। 100 RS में आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है फाइटोटोमी की बेस्ट सिरप रेंज, आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। बहुत ही बेस्ट तरीके से दोस्तों रक्तार्जुन कैल्शियम सिरप, रक्तार्जुन कैल्शियम सिरप के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों कफ सिरप। कफ सिरप के बाद आप बेहतर तरीके से इसको देख सकते हैं दोस्त जो है जिगर। बेस्ट तरीके से दोस्तों टॉनिक जो रेंज है, सिरप रेंज है, बहुत ही बेस्ट। और लास्ट जो है दोस्त मल्टी विटामिन्स, बहुत ही शानदार दोस्त मल्टी विटामिन्स। आप जरूर दैनिक जीवन में आपने इस प्रोडक्ट को, सिरप को जरूर यूज़ करें ताकि हेल्थ इज वेल्थ रह पाएंगे। उस प्राइस भी बहुत ही बेस्ट है, हम सभी के घरों की ज़रूरत है। अधिक डिटेल तक मैं शंकर सदैव आपके साथ, आप कभी भी हमें संपर्क करें और इस ऑर्डर को आप प्लेस कर पाएंगे। जय फाइटोटोमी। थैंक यू ऑल ऑफ यू।